हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है डॉक्टर दिशा प्रजापति और आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। जैसा कि हम सब जानते हैं कि आज माहौल ऐसा हो चुका है कि हमें अपने आप को सेफ रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। हम मास्क लगा के, हैंड वॉश करके या हैंड सैनिटाइजर यूज़ करके हमें बाहर से तो अपने आप को सुरक्षित कर ही रहे हैं, बट हमें इंटरनली भी अपने आप को स्ट्रॉन्ग करना उतना ही ज़्यादा ज़रूरी है। सो हमारे इंटरनल बॉडी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए हमें हमारे इम्यून सिस्टम को या हमारी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर हमारी इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग है तो हम किसी भी रोग से बहुत अच्छे से लड़ सकते हैं। बिकॉज हमारी इम्यूनिटी है या जो हमारी इम्यून सिस्टम है वो हमारे लिए एक सोल्जर जैसा काम करते हैं, जो हमें हमारे आने वाले रोगों से लड़ने की शक्ति देते हैं। सो उसे स्ट्रॉन्ग करना हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। सो आज मैं आपके साथ एक ऐसा रेसिपी शेयर करने वाली हूँ जो आपकी इम्यूनिटी बढ़ाने में तो हेल्प करेगा ही, बट अगर आपको हल्का सा सर्दी या गले में खराश है तो उसमें बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होने वाला है। आप वीक में 3 बार उसको ट्राई करके देखिए, बहुत ही ज़्यादा फर्क समझ में आएगा। आई होप ये वीडियो आपको यूजफुल लगेगा। ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए स्टार्ट करते हैं रेसिपी।